हेलो गाइस, स्वागत है एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल कनेक्टर्स एंड वायर्स में। आज मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ 2 पिन की 25-15 कनेक्टर। तो चलिए दोस्तों देखते हैं। गाइस ये 2 पिन की 25-15 कनेक्टर है, देख सकते हैं। फुल्ली ब्रास और काफ़ी अच्छा प्लास्टिक है। 1440 की कॉपर वायर लगी गाइस इसके अंदर। गाइस ये बोथ साइड है गाइस। ये फीमेल पार्ट है गाइस। इसका जो प्राइस है आपको 250 रुपये में 100 सेट मिल जाते हैं गाइस, देख सकते हैं। 100 पीसेस का बंडल है ये। हमारे यहाँ पे गाइस ये ऑर्डर्स पे भी बनाए जाते हैं। 2 से लेकर 10 तक की सारी रेंज बनाई जाती है, 25-15 की गाइस, देख सकते हैं। सो गाइस वीडियो कैसी लगी, लाइक शेयर कमेंट्स और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर बताएं गाइस। मिलते हैं अगली वीडियो में गाइस नेक्स्ट।